हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक दवाई के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका नाम है पंकज कस्तूरी ग्रेनुअल्स मतलब दाने। ये मेडिसिन आपको श्वास के रोग में, खांसी में, बलगम वाला खांसी हो, सूखी खांसी हो, किसी भी तरह का खांसी हो या श्वास रोग हो, ये उसमें लाभ पहुंचाता है। इसको लेने की विधि है, 1 कप आप गर्म पानी कीजिए, उसमें इस दाने को 1 चम्मच आप निकालिए इस डब्बे में से, उस कप में 1 चम्मच को घोलिए बढ़िया से, अच्छी तरह घोल करके फिर आपको सुबह नाश्ते के बाद, दोपहर खाना खाने के बाद और रात को खाना खाने के बाद दिन में 3 बार इसको लेना है। आपको सिप सिप करके पीना है इसे।